इधर घुमाइए। हाँ, दुखता है? नहीं। इधर घुमाइए। दुखता है? नहीं, ये घूमता है सर, ये दुख रहा है। हाँ, ये दर्द हो रहा है। ठीक है, थोड़ा उठिए। अब बैठ जाइए, पीछे हो। लंबी सांस लीजिए, बॉडी लूज रखिए, ढीला। लंबी सांस लीजिए। हाँ, ठीक है। बॉडी लूज रखिए, लंबी सांस लीजिए। अच्छा, बताइए, घुमाइए गर्दन इधर, बताइए। हाँ सर, सब उठा सर। कम है? हाँ। दर्द में कमी आई? हाँ, दर्द में कमी आई। ठीक है, इधर कीजिए। हाँ, हाँ, इधर घूमने में भी यही दर्द होता है सर। यही दर्द होता है। हाँ। अभी भी हो रहा है? हल्का दर्द है सर। कम है? हाँ। पहले से कमी आई? हाँ। ठीक है, राहत लग रहा है? हाँ। ठीक है। ऊपर गर्दन कीजिए, नीचे कीजिए, बताइए पहले से कैसा है? अच्छा है सर। अच्छा है, राहत है? बॉडी लूज कीजिए। ढीला कीजिए एकदम। बताइए। वही जो पकड़े ना सर हाँ, ने का। ये हाँ, यही है सर दर्द। ठीक है। हाँ। अभी पहले इतना ही है या पहले से कुछ कम है? नहीं, अभी हल्का तो कम हुआ सर। हाँ, हाँ, ये रहा सर। हाँ, ये रहा, ये रहा। ये हाँ सर। ठीक है। उठिए, खड़े हो जाइए, आगे चलिए, हाथ ऐसा उठाइए। ऐसा? हाँ, ऐसा। अंगूठा पकड़ लीजिए हमारा। ठीक है, दोनों पैर चिपका लीजिए, बॉडी लूज कीजिए। हाँ, गिर जाइए एकदम। हाँ, ढीला कीजिए और शरीर। लंबी सांस लीजिए। ठीक है, हाथ दीजिए, शरीर ढीला कीजिए। बताइए, कैसा लग रहा है? दर्द तो नहीं है सर, अभी तो नहीं है दर्द? नहीं, अभी दर्द पहले नहीं था है। उसमें कितना है? उसमें 50% सर असर है, फायदा। फायदा है? हाँ, अभी तो योग घूमने में दर्द नहीं हो रहा सर, बिल्कुल नहीं दर्द है सर। हाँ, हाँ। राहत है?